close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. So hello guys, welcome to my YouTube channel Ovik Moto World। तो आज मैं फाइनली S6 लेजेंड लेके निकला हूँ। तो देखते हैं इसमें कैसा साउंड वगैरह रिकॉर्ड होता है, पिक्चर क्वालिटी रिकॉर्ड होता है। पिक्चर क्वालिटी को लेके इशू तो नहीं है। अब देखते हैं कि कैसा साउंड रिकॉर्ड होता है, वही देखना है। तो अभी कैमरा रेजोल्यूशन है 180 60 fps। तो मैं जा रहा हूँ ऑफिस पे, तो वही डेली ब्लॉग, ऑफिस जाना आना। तो मैं बीटी रोड पे आ गया हूँ। अभी साउंड कैसा आ रहा है पता नहीं। तो टाइम हुआ है 7:39। तो ये S6 लेजेंड जिसके पास है, तो मुझे लगता है सभी ये प्रॉब्लम फेस करता है कि इसमें जो इंटरनल माइक है वो तो चलो कुछ हद तक अच्छा है। इसमें जो एक्सटर्नल माइक लगता है उसमें क्या होता है वो बोल रहा है। तो SD कैम बताता है कि उसका जो SD कैम का माइक है वो ही इसको सपोर्ट करता है सिर्फ, और उसका प्राइस है लगभग 1,500। तो क्या होता है वो जो माइक इसमें लगता है, तो मुझे तो उतना खास वगैरह कुछ देखा नहीं। मैं यूट्यूब में बहुत सारा वीडियो देखा, जो वो माइक को यूज़ करता है खास रिस्पॉन्स अच्छा नहीं मिला। तो सभी नेगेटिव भी कमेंट किया है, नेगेटिव भी मतलब रिव्यू दिया है। तो इसलिए इसमें एक एडाप्टर लगता है, अगर आप इसको लगाओगे तो किसी भी माइक आप इसको इसमें लगा सकते हो। फिर जो साउंड का जो प्रॉब्लम है, साउंड का जो इशू है, ये ख़त्म हो जाएगा। फ़िलहाल मैं वो एडाप्टर यूज़ करके JBL का एक हेडफोन था मेरा पास, मैं उसको ही लगाया हूँ। मैं माइक वगैरह फ़िलहाल तो नहीं लिया हूँ, तो पता नहीं कैसा रिकॉर्ड हो रहा है। मैं जाके जब देखूँगा घर में तब भी पता चलेगा। तो देखते हैं, अगर ये काम चला हुआ है तो मैं माइक तो नहीं लूँगा, और ये हेडफोन अगर नहीं चलेगा तो मुझे एक माइक लेना पड़ेगा। और मैं मोनो 400 ऐसा कुछ माइक है वही लूँगा, मोनो AV 400 या कुछ ऐसा नाम है। Through the highways till my shadow turns to sun rays, and तो ये रिलायंस का जो पेट्रोल पंप है, यहाँ का बिहेवियर बाकी पेट्रोल पंप से काफ़ी अच्छा है, क्योंकि ऑलमोस्ट खड़दा सोदपुर का जितना पेट्रोल पंप है मैं वहीं से पेट्रोल भराया हुआ हूँ, लेकिन यहाँ का बिहेवियर काफ़ी अच्छा है। सिर्फ अच्छा नहीं, काफ़ी अच्छा है। तो ये जो पेट्रोल पंप है ये सोदपुर गिरजा और राजा रोड उसके बीचों बीच है। तो मैं ये एडाप्टर यूज़ कर रहा हूँ। एडाप्टर यूज़ करने के बाद मैं हेडफोन यूज़ कर रहा हूँ। फिर देखते हैं कैसा साउंड चलता है। अगर साउंड अच्छा है तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँगा वो एडाप्टर ले लेना। वो एडाप्टर ऑनलाइन में नहीं मिलता है।
तो आगरा से मुझे मैं ऑर्डर किया था, एक आदमी है उसको बनाता है, तो मैं उससे ही लिया हूँ। 1250 रुपये लिया है और क्वालिटी तो अच्छा है। अब मुझे देखना है ये सही चलता है कि नहीं। अगर सही चलता है तो एक नंबर। कभी कभी मन करता है कि ऑफिस के लिए निकलूं घर से और कहीं दूसरी जगह चला जाऊं राइड करने, और मस्त में कैश करेंगे। लेकिन फिर मुझे याद आता है कि नहीं भाई, ऑफिस को जाना है कंपलसरी, इसलिए फिर मेरा मूड चेंज हो जाता है। तो और एक मेन बात मैं बताना चाहता हूँ, SD कैम बोलता है ये S6 लेजेंड का जो बैटरी बैकअप है ये 45 मिनट्स देता है। मतलब कांस्टेंट अगर आप रिकॉर्ड करोगे तो 45 मिनट्स देगा। तो मुझे तो लगता है उससे ज़्यादा देता है, क्योंकि मैं लास्ट एक दिन इसको ट्राई किया था और 1 घंटा तक ये सर्विस दिया है। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। तो अगर आप लोगों के पास ऐसा है तो आप लोग कितना सर्विस मिलता है ये मुझे थोड़ा बताइएगा कमेंट में। अगर आप किसी के पास ये कैमरा है तो, और लगा दिया जैम, तो मैं यहाँ से ही जाऊँगा। पुलिस पकड़े तो पकड़े, हमको क्या, मेरा पास सब पेपर्स है। साले का खोपड़ी तोड़ साले का। ओ काका इकने यहाँ पे ऑटो वाला सियाना है, रास्ता है, वो लोग कुछ नहीं देखेगा, आएगा सीधा घुसा देगा, क्योंकि उसकी मर्जी। आलम बाजार BSF कैंप। तो यहाँ से मुझे राइट लेना है, फिर लेफ्ट लेना है। मतलब ये राइट टर्न के बाद लेफ्ट टर्न। और ये सामने है दक्षिणेश्वर काली मंदिर, बहुत ही फेमस एक मंदिर है वेस्ट बंगाल का। और सामने है बाली ब्रिज। और ये एक ऐसा जगह है कि अगर आप शाम के टाइम में आओगे तो अलग ही लेवल का फीलिंग्स है। यहाँ धूप वगैरह तो उस टाइम में नहीं रहता है और इतना तेज़ हवा चलता है यहाँ पे, क्या बताऊँ। बहुत सारा कपल्स यहाँ पे खड़ा रहता है बाइक को साइड में लगा के। इस साइड में नहीं, उस साइड में ज़्यादा होता है, मतलब राइट साइड का रास्ते में ज़्यादा होता है, इस साइड में इतना वगैरह नहीं होता है, क्योंकि ये ब्रिज के वजह से। और उस साइड में कोई ब्रिज वगैरह नहीं है, इसलिए व्यू भी अच्छा लगता है और शायद हवा भी अच्छा आता है, इसलिए ज़्यादा सब भीड़ वहाँ पे ही रहता है। मस्त लगता है जगह। से लगभग 4-5 साल इससे पहले इस रोड में जो बम्पर था, क्या बताऊँ। आज भी मुझे वो बम्पर याद है। मतलब कांस्टेंट 6-7 बम्पर को एक साथ ऐसा करके किया था। पता नहीं कौन सा मतलब साइंटिस्ट ये प्लान निकला था उसके दिमाग से कि कंटिन्यूसली इतना बम्पर एक साथ दिया था। अगर आप बस से यहाँ से जाते थे तो हालत पूरा ख़राब। क्या बताऊँ कौन था वो, इसको नोबेल देना चाहिए। इसको एक कर दिया और शायद कुछ को तोड़ भी दिया है। इतना बम्पर था यहाँ पे, कंटिन्यू 6-7 बम्पर एक साथ था। मतलब क्या बोलता, स्पीड ब्रेकर एक साथ था। मतलब ऐसा 6-7 था। अब सोचिए आप बस में बैठे हो, पीछे के सीट में। मैं कहाँ हूँ बहन? तेरी सासू माँ के घर में गजनी की औलाद। और यहाँ का हालत ऐसा, हवा निकल जाता था तब इस टाइम में। दिल से मैनी थैंक्स जिसने इसको चेंज करके ऐसा किया है। फिलहाल मेरा सामने सिर्फ हाईवे है, यहाँ 2 मंजिल है और लेना है एक, तो मैं लेफ्ट लूँगा। तो इंडिकेटर में दिखा दिया लेफ्ट का,
अब लेफ्ट सीधा मुंबई एक्सप्रेस और राइट मतलब सीधा जाता है जो राइट में वो है दिल्ली एक्सप्रेस। और ये डेली लाइफ ऐसा हो गया है, बोरिंग हो गया है, लाइफ में कुछ एंटरटेनमेंट ही नहीं है। तू समझा? हाँ। नहीं तू समझा नहीं। वो डेली सुबह उठो, फ्रेश हो, ऑफिस जाओ, ऑफिस से लौटो, यूट्यूब में थोड़ा टाइम स्पेंड करो, फिर खाओ पियो सो जाओ। ये जो गवर्नमेंट बस क्रॉस करेगा अभी मुझे ये वाला, ये लोग इतना रफ चलाता है गाड़ी इस हाई रोड में, पता नहीं क्यों इतना रफ चलाता है। जलवा है हमारा। किसी भी सामने गाड़ी आ गया तो इतना हॉर्न मारेगा, इतना हॉर्न मारेगा कि आपका दिमाग खराब हो जाएगा। आपको जब तक हटाएगा नहीं वो हॉर्न कंटिन्यू मारते रहेगा। ऐसा है ये SBSTC का हाल। बेलगछिया टिकिया पड़ा, मतलब शायद ये यहाँ से जाना पड़ेगा मुझे, मैं कंफर्म नहीं हूँ, लेकिन बेलगछिया टिकिया पड़ा शायद मुझे लगता है ये ब्रिज के नीचे से जाके लेफ्ट जाना पड़ेगा और मैं ऊपर से जाऊँगा क्योंकि मुझे स्ट्रेट जाना है। और ये ब्रिज तो बोलता है कोना ब्रिज, तो सॉलोप से पहले जो है उसको कोना ब्रिज बोलता है और सॉलोप से बाद जो है उसको बोलता है कोना एक्सप्रेस। अच्छा ठीक है ठीक है। जब मैं पहले यहाँ पे आता था तब मुझे बहुत कंफ्यूजन होता था ये कोना ब्रिज और कोना एक्सप्रेस लेके। फिलहाल तो ठीक है। और मेरे सामने जो है वो है कोना एक्सप्रेस। यहाँ से हम कोलकाता की तरफ जा सकते हैं, मतलब यहाँ से मुझे लेफ्ट अगर लेना है तो मैं कोलकाता, धर्मतला, शियालदा, सांतरागाछी सब जगह मैं जा सकता हूँ वहीं से। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। अब मैं यहाँ से लेफ्ट लूँगा सर्विस रोड की तरफ। तो मुझे यहाँ से ब्रिज के नीचे से यू टर्न लेना है, मतलब मुझे जाना है उस साइड में। तो इसका फर्स्ट पार्ट तो हो गया है, तो इसका सेकंड पार्ट होगा ऑफिस से जब मैं लौटूंगा तब। Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase us, and love is all we'll ever trust. तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ओविक मोटो वर्ल्ड। तो फर्स्ट पार्ट इसका तो सुबह हो गया था, अभी इसका सेकंड पार्ट चल रहा है और इसका माइक टेस्ट भी चल रहा है। तो मैं जस्ट ऑफिस से निकला हूँ और टाइम हुआ है 5:50। वेदर को देख के तो अच्छा नहीं लग रहा है, पता नहीं बारिश कब हो जाए। इससे पहले मुझे अपना मोहल्ले में पहुंचना है, क्योंकि अगर इस हाई रोड में अगर बारिश शुरू हो जाए तो मतलब जगह कम है जहाँ पे मैं रोकूँ। तो मेरा सामने है ओंकुराडी चेक पोस्ट। काहे का चेक पोस्ट? चेक होता है कभी?
लगाओ, इसके पीछे लगाओ। और ये बस तो लेफ्ट साइड में रुकेगा, इसलिए थोड़ा राइट साइड से मुझे जाना पड़ेगा। भीड़ वगैरह है और देखिए हेलमेट वगैरह नहीं है। ट्रैक से जा रहा है, वो देखो वो लड़की पीछे बैठा है, उसका पे हेलमेट नहीं है लेकिन आँख में सनग्लास है। और वो ड्राइवर जो है, बंदा राइड कर रहा है, उसका भी हेलमेट नहीं है लेकिन आँख में सनग्लास है। क्या टाइम आ गया है। तो कल शादी का डेट था, पता नहीं कितना गर्मी में कौन शादी करता है। ये एक पाँव उठा के उस क्या आदमी है यार, हाई रोड में चला रहा है, एक पैर ऊपर। कसम से यार, ये लोग कौन है। बाइक वगैरह पकड़ रहा है, लेकिन अभी जो वेस्ट बंगाल में जो फाइन है, ये माँ कसम इतना ज़्यादा हो गया है कि क्या बताओ कितना हो गया है। ये बिना हेलमेट में 1000 रुपये। इसमें भी कोई सुधार अगर हुआ तो अच्छा है, मुझे तो लगता नहीं कोई सुधार वगैरह हुआ है, क्योंकि फ़िलहाल मैं देखा हूँ 10-15 मिनट पहले आदमी बिना हेलमेट में जा रहा है, तो फिर फ़ायदा क्या है। तो ये है सोदपुर गिरजा और मेरा लेफ्ट साइड में है राजा बिस्कुट का फैक्ट्री, उसके बाद ही है साईं बाबा का मंदिर। तो मैं सोच रहा हूँ कि मैं यहाँ से राइड चला जाऊँ। तो अभी तक चल रहा है कैमरा, 1 घंटा तो हो गया है मेरा हिसाब से। तो आप लोगों को ये बताना मुझे, मेरा पुराना वीडियो में जो साउंड वगैरह जैसा था और इस वीडियो में जो साउंड वगैरह है, कुछ चेंजेस हुआ है कि नहीं, कौन सा ज़्यादा अच्छा लग रहा है, ये ज़रूर बताना। अगर ये वाला अच्छा रहा तो ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन ये वाला अगर उतना अच्छा नहीं रहेगा तो वो पुराना प्रोसेस से मुझे रिकॉर्ड करना पड़ेगा, एक्सटर्नल फ़ोन से मुझे रिकॉर्ड करना पड़ेगा। वे क्या रे बिल्ली, ओह गॉड, वो बिल्ली दीवार से कूद के मेरे बाइक के सामने आ गया है और मैं बचा लिया। तो आ गया हूँ मैं अपना एरिया में, अपना मोहल्ले में। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताना कमेंट करके। साउंड को लेके मैं तो बहुत ही एक्साइटेड हूँ, साउंड कैसा है ये भी मुझे देखना पड़ेगा। तो वीडियो अगर अच्छा लगा तो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा और वीडियो को लाइक कर देना। तो चलिए आप लोगों से मुलाकात होगा फिर एक नया ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।